So here is our delivery wala. So joyful moment for me. Let's see. Great. Towards my house कैसे कैसे मैं करके आया हूँ. शुभम के साथ पूर्णिया आया. उन लोग चले गए लाइन बाजार लेके. तो अभी जस्ट घर आया हूँ और ही इज़ कमिंग बैक. रूम पे जाके अच्छे से आराम से बैठ के सिक्योरिटी के साथ पार्सल लेता हूँ, क्योंकि उसे कैश वगैरह भी देने हैं. तो अच्छे सारा सब कुछ रिलीज़ करता हूँ. फिर फ़ोन ओपनिंग भी शूट करना है. लेट्स गो. सो वी हैव रीच्ड आवर हाउस एज आई सॉ यू गाइस दैट डे. ये अपना घर दिन में देख लो, पूर्णिया वाला. बट यहाँ पे रहते नहीं है, तो ये रेंट पे है. सो लेट्स टेक डिलीवरी क्विकली. यहीं पर आराम से अपनी डिलीवरी में लेता हूँ. जय भगवान जी. मेहनत का कम नहीं है. आईफोन है. सील नहीं है ना टूटा हुआ. सील देख लीजिए. फिर इसको भी खोल दे क्या? नहीं, हम खोल लेंगे इसको. इसमें अगर कोई इशू आया तो एक्सचेंज होता है ना? एक्सचेंज होता है. पहले एक्सचेंज होगा, उसके बाद फिर कर देंगे. ठीक है भैया. चलिए, हो गया आपका. थैंक ध्यान तो रखना ही है. Yeah.